नमस्ते, हम खानपुर अहमदाबाद में है, बीजेपी कार्यालय में। आइए जानिए, जानते हैं बीजेपी पार्टी वर्कर्स से कि वो अब जो बढ़त चल रही है उसके बारे में क्या राय रखते हैं। सर, आपके हिसाब से ये बढ़त का नतीजा, ये जो बढ़त दिखाई दे रही है वो अभी क्या बतला रही है? इट शोज क्लियरली दैट बीजेपी इज गोइंग टू फॉर्म ए गवर्नमेंट इन गुजरात। द रियल फैक्ट इज दैट एज द बीजेपी मेंबर्स आर इंटरेस्टेड इन फॉर्मिंग ए गवर्नमेंट इन गुजरात, but more than that we should be happy that Pakistan and China are unhappy, simply because if at all Narendra Bhai, that is to say BJP, loses, then Narendra Bhai's prestige will be down by some percentage, which they want to do. In fact, in which they have failed, and this has got an international repercussion. And you should take it for granted that the election results of Gujarat will be noted in not only in Pakistan and China, but also in USA, UK, USSR, all. In fact, it is a national problem and a national question rather than merely that of Gujarat. Thank you very much. No, I'll come back to you. So, कोई और कुछ बताना चाहता है कि अभी जो बढ़त चल रही है वो क्या दर्शाती है? हमें तो पूरा विश्वास था कि भारतीय जनता पार्टी अपने दम पर, अपने जो काम किए हुए हैं मोदी साहब के अंडर में, और उसकी जीत हमेशा विजय है, हम पक्का मानते थे और अभी भी मानते हैं और मानते रहेंगे। भारत माता की जय, वंदे मातरम। आप लोगों से कुछ कहना चाहता? मेरा कहना यह है कि जनता सिर्फ एक चेहरे और एक आवाज को पहचानती है और एक काम को जानती है। काम है विकास और चेहरा है नरेंद्र मोदी। जी, इस चुनाव में एक हिसाब से देखा गया कि एक ऑपोजिशन खड़ा हुआ है बीजेपी के अगेंस्ट। आपको क्या लगता है कि क्या बीजेपी उस ऑपोजिशन की आवाज को एक हिसाब से उनके जो मुद्दे हैं उन पे वो गौर नहीं कर पाई? ऐसा क्यों हुआ कि पाटीदार समाज या फिर बाकी मुस्लिम समुदाय को अलग से अपनी आवाज उठानी पड़ी, उनकी आवाज को बीजेपी क्यों ना उठा? બીજેપી આમાં એવું કે ત્રણેય જે અલગ અલગ, જેમ કે હાર્દિક પટેલ, પછી અલ્પેશ ઠાકોર, આ નાતીજાત જે ગુજરાતની અંદર એમને પ્રવેશ કર્યો એ તો પહેલી ખોટી વાત છે। એમની આજે ભાજપ જે ગુજરાત સરકારની અંદર રાજ કરી રહી છે એક જ્ઞાતિવાદ જે પેદા કરી છે કોંગ્રેસ દ્વારા, એ જાતિવાદ એમને પેદા કર્યો, જે એની મોહરા તૈયાર કરવામાં આવે, જે દિલ્હી અવારનવાર એ લોકો ખાનગી આ ચુનાવના 6 મંથ 12 મહિના પહેલાં બધું આયોજન હતું આ લોકોનું, એમને મોહરા તૈયાર કરવામાં આવ્યા। અલ્પેશ ઠાકોર, જેમ હાર્દિક પટેલ, મેવાણી તો કદાચ સાંભળી નથી આપણે, પણ જે આ બંને અવારનવાર અંદરખાને મિટિંગો થતી આ મોહરા તૈયાર કરવામાં આવ્યા, અંદરખાને તોડવામાં આવ્યા, એ લોકો આ બધું પેતરા તૈયાર કરવામાં આવ્યું। એ લોકોની ગણતરી એવી હતી કે ભાજપ આવતી વખત પાડી દેવાની છે, એમ એમનો ધ્યેય હતું। આજે પાટીદારના નામે લોકો ખોટા બદનામ કર્યા છે, લોકો પાટીદાર બદનામ થયા છે, આજે ઠાકોરો બદનામ થયા છે। અલ્પેશ ઠાકોર એમની જેમ તો જોડે એમની સાથે રહીને મેં જાણ્યું છે, હું પોતે બી અંદર પહેલાં સેનામાં જોડેલો પોતે ખુદ, મેં જોયું કે દારૂબંધી સારું કામ છે, ગરીબી જે બધા આ બધા કામ હું ખુદ જોડું, હું પહેલી મિટિંગ બી એટેન્ડ કરી હતી, પછી મને પૂછવામાં આવ્યું તમે શ્યામ હતો, હું કીધું ભાજપ, જ્યારે પૂછવામાં આવ્યું ત્યારથી મારું પત્તું કપવામાં આવ્યું, મારી ખુદની વાત છે, હું ખુદ અંદર હતો ઠાકોર સેનાની અંદર। પછી મને એવું લાગ્યું કે ધીરે ધીરે પછી મને અંદરખાને જાણવા મળ્યું કે જ્યારે કે આ લોકો એક ટીમ બનાવી રહ્યા છે, અલ્પેશ ઠાકોરની આખી ટીમ, હાર્દિક પટેલની ટીમ, કે રાજકારણ આવતું રાજકારણની અંદર બસ એક જ તૈયારી, લોકોને કે ભાજપ હટાવો, ભાજપના પાડો, જ્ઞાતિ એ જ્ઞાતિવાદ અંદર નાખવામાં આવ્યો,
એમ એટલા માટે કે ભાજપને હટાવવા માટે. બાકી મુદ્દા તો બધાને ખબર છે, ભાજપ વિકાસ કરી જ રહ્યો છે, લોકોને દેખાય છે, વિકાસ તો દેખાય જ છે, વિકાસની તો વાત જ ના થાય. આજે જે વ્યક્તિ નરેન્દ્ર મોદીની વાત કરવામાં આવે તો જે ચીનની નજર છે ગુજરાત ઉપર, પાકિસ્તાનની નજર છે આજે, કેમ કે આજે જો ગુજરાત અને જે બીજું આપણા હિમાચલની અંદર જે રિઝલ્ટ આવી રહ્યું છે એ જોવા માંગે છે લોકો, કે જો આ રિઝલ્ટ આજે ગુજરાત અને હિમાચલનું જો રિઝલ્ટ આવી રહ્યું છે એના આધારિત 2019ની આની કઈ પ્રતિશત અલગ પડશે. क्या आपको लगता है इस चुनाव में एक राहुल गांधी इफेक्ट था? बिल्कुल नहीं, कुछ खास नहीं, कुछ खास नहीं. राहुल गांधी ने पूरा चुनाव आउटसोर्स किया हुआ है. ये तीनों लड़के जो है वो पेड़ वर्कर है, मैं तो यही मानता हूँ कि तीनों के तीनों पेड़ वर्कर है. उसमें हार्दिक तो आप जान ही रहे हो कि पहले क्या था, और अभी ये फॉर्च्यूनर कार और ये नाइक और प्यूमा के शूज और महंगी महंगी पेन कारों में सवार होना, रैली का पैसा कहाँ से आ रहा है, जरा जवाब तो दिए भाई. और जो पाटीदारों की आप ये लोग बात कर रहे हैं कि पाटीदार पाटीदार कर रहे हैं, बराबर पाटीदार पहले से विकास में मानता है. पूरी गुजरात की जनता विकास की राजनीति पे है, ना कि ये जातिवाद वंशवाद की कांग्रेस लाने वाली है, बराबर. तो पहले से हार्दिक के मैसेज में भी एक ही बात थी कि भाजप ने पाड़ी दो. अरे आप जब सिर्फ आरक्षण की बात कर रहे हैं तो आप भाजप कांग्रेस ये कहां से आई? अरे आपको मैं ये पूछना चाहता हूँ कि रिजर्वेशन सिर्फ 49% है, तो कांग्रेस को तू लाना चाहता है भाई, तो ये 49% से बाहर होके आपको कैसे आरक्षण देते हैं, मुझे ये खाली समझाइए, बराबर. दूसरी बात थी कि जिग्नेश मेवाणी वो सिर्फ अपने लिए लड़ रहे हैं, ना कि कोई समाज के लिए. उनका कोई बाद में कोई स्टेटमेंट भी आया नहीं है समाज के लिए, बराबर. अल्पेश ठाकुर जो ठाकुर सेना की बात कर रहे थे और अलग अलग बातें कर रहे थे, आज वो सिर्फ कांग्रेस की बातें कर रहे हैं, सिर्फ अपने लिए टिकट ये वो. तो आप देख रहे हैं कि पूरा चुनाव ये लोगों ने आउटसोर्स किया हुआ. तो राहुल गांधी जो चुनाव लड़े हैं वो पूरा ये तीनों लड़कों के बेस पे लड़े हैं. राहुल गांधी को कोई व्यक्तिगत कोई पहचान नहीं है गुजरात के अंदर, और गुजरात में सिर्फ चल रहा है तो विकासवाद, और आगे भी आपको विकासवाद देखने मिलेगा. पर आप लोग क्या क्या ये नजर में आता है कि कांग्रेस की जो उम्मीद थी वो कांग्रेस से बढ़ के उसको सीट्स मिली है, क्या आप वो चीज को मानते हैं, और उसमें कहीं ना कहीं आप लोग कम पड़ गए? नहीं, बात ये है कि विरोध पक्ष बलवान होना ही चाहिए, बराबर. और कांग्रेस भी इट इज अ गुड पार्टी, यू कैनॉट रेलिगेट कांग्रेस, इट इज ऑल्सो ए फैक्ट. फर्स्ट थिंग, आई एम नॉट अ मेंबर ऑफ दिस पार्टी, आई हैव जस्ट कम डाउन ओवर हियर टू सी द ट्रेन, बट Congress is also a good party, no doubt, and it happens. But the way in which the Congress mismanaged the economy of the country has given a fitting reply, it has been given a fitting reply by the people of Gujarat. It is just a matter of mismanagement. We cannot relegate any party. And one more thing, the country is heading towards two-party system, almost. It should be noted, two-party system by BJP and Congress. I want to speak to that effect. आपको आपको नहीं लगता कि ये चुनाव मोदी बनाम राहुल गांधी बन के रह गया, विजय रूपानी जो आपके सीएम हैं या सीएम कैंडिडेट बनने वाले, या कांग्रेस का कोई सीएम कैंडिडेट जो उन्होंने अब तक नहीं बताया, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि किसी सीएम कैंडिडेट ने आके यहाँ पर प्रचार किया है, उसकी आवाज को ज्यादा मजबूती मिली हो? गुजरात में विकास आप जगह जगह देख सकते हैं. पहली बात कि आप गुजरात के अलावा कोई भी स्टेट में चले जाइए कि जहाँ पे आपको सड़क देखने नहीं मिल सकती है, बिजली पानी हर चीज जो घर में आती नहीं है, पानी कोई भी स्टेट में आप देखिए कि यहाँ पे नल लगे हुए हैं, बराबर. मैं खुद उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, और अभी तक उत्तर प्रदेश में मैं खुद यादव हूँ, मेरा नाम प्रिंस यादव है. और कहने का मतलब है कि अखिलेश सरकार रही है, बाप बेटों की सरकार रही, कभी मायावती आ गई, कभी अखिलेश यादव आ गए, कभी मुलायम सिंह आ गए. तो आपने क्या किया, सिर्फ जातिवाद पर राजनीति की है. उत्तर प्रदेश में आज तक हैंडपंप भी आपको देखने मिलेंगे, सड़कें देखने मिल जाए ना भाई, तो समझ लो कि चमत्कार हो गया.
बिजली के तार कटिया ही मिलेगी उसपे, बिजली के तार तो मिलना ही मुश्किल है। ये कहाँ लगे हैं या फिर घर पे ही लग गए पता नहीं। सिर्फ कन्नौज को छोड़ के पूरे उत्तर प्रदेश में कोई लाइट आती नहीं, यानी गुजरात पूरा विकासवाद पे चल रहा है, आप उसको कोई नकार नहीं सकते। ये लोग भले कुछ भी बोल रहे हो, विकास को गाली दी, नरेंद्र मोदी को गाली दी आपने, और चाय वाला का क्या कोई छोटे घर का या गरीब परिवार से आके कोई प्रधानमंत्री नहीं बन सकता क्या? ये आपकी नीची मानसिकता, खराब मानसिकता आपकी, आपने जाहिर की है वहां पे। और दूसरी बात कि मैं नहीं मानता हूं कि जो 22 साल से भारतीय जनता पार्टी एक ही राज्य में सत्ता पे है, तो विरोध पक्ष जाहिर है कि थोड़ा बहुत तो मजबूत होना ही चाहिए और होता ही है बराबर। पर कहने का मतलब है कि मैं नहीं नकार रहा हूं कि 110 सीटें आना बहुत बड़ी बात है, और पूरा विकास आपको दिख रहा है यहाँ पे, जनता विकास के समर्थन में है, और कोई नकार नहीं सकता कि यहाँ पे राहुल गांधी का कोई भी इफेक्ट है, मैं नहीं मानता हूँ। यहाँ पे सिर्फ विकासवाद है, वंशवाद नहीं है, ना कोई जातिवाद है। आप कभी भी जब 1995 के पहले गुजरात को देखा हो आपने, तो गुजरात में सिर्फ दंगे, मैं तो काफी छोटा रहा हूं पर सुनने में आया कि काफी दंगे रहे बराबर, सड़कों की हालत। ये रिवर फ्रंट जहां पे राहुल गांधी आके अपना बयान देके गए कि मुझे विकास नहीं दिख रहा है, या फिर यहाँ पे सिर्फ आपकी सरकार में दारू के अड्डे, या सुबह मिलती थी तो सिर्फ लोगों की लाशें मिलती थी, जहां पे लतीफ जैसे गुंडे आपकी सरकार में कहां बैठे जाते थे, मुख्यमंत्री नीचे बैठते थे और लतीफ ऊपर बैठता था, तो ये बिल्कुल खत्म हो चुका है। रही बात शिक्षा के विषय में, तो मैं हर जो एरिया में रहता हूँ वहाँ पे खुद नरेंद्र मोदी जी जब यहाँ पे मुख्यमंत्री रहे तब वो उन्होंने केका शास्त्री करके कॉलेज दी हुई है, और कोई शिक्षण का व्यापारीकरण नहीं है। मैं 1000 रुपए के अंदर पूरे साल की फीस भर के मैं ग्रेजुएट हुआ हूँ, 3 साल में 3000 रुपए में ग्रेजुएट हुआ हूँ, तो कौन कहता है कि शिक्षा का व्यापारीकरण है, मुझे बताइए बराबर। और दूसरी बात कि हर बच्चों को यहाँ पे सहूलत है, आपके नजदीक के एरिया में आपको कॉलेज मिल रही है। चिकित्सा के विषय में भी वही सवाल है कि हर एरिया में आपको सरकारी हॉस्पिटल मिल जा रहे हैं, और नरेंद्र मोदी जो अपने दवाओं के जन औषधि केंद्र खोले हुए हैं उससे भी काफी बेनिफिट है। आप मणिनगर एरिया में चले जाइए वहां पे स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स है, आप यूनिवर्सिटी एरिया में चले जाइए वहां पे भी अच्छा तगड़ा एकदम स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स बना हुआ है, तो गुजरात ने हर विषय में प्रगति की है। पर आप भी मुझे सिर्फ मोदी जी के बारे में बता रहे हैं, मैं रूपाणी जी पे सवाल पूछा। रूपाणी जी जब यहाँ पे, रूपाणी जी ने भी कैंपेन किया है यहाँ पे, दाढ़ेलीवाड़ा विधानसभा देख लीजिए आप, बटवा विधानसभा देख लीजिए, और वो खुद भी कैंडिडेट थे, तो जाहिर सी बात है कि अपने भी विधानसभा में वो थोड़ा बहुत तो कैंपेन। उसके अलावा दूसरी बात ये है कि रूपाणी जी ने अभी जो लास्ट में 10 रुपए के अंदर जो भोजन की योजना थी, सभी को अन्नपूर्णा योजना, और रूपाणी जी के आने के बाद खाली सिर्फ ये नहीं, 555 योजनाएं ऐसी है कि जो रूपाणी जी आए वो रूपाणी जी लेके भी आए और उसको लागू भी किया गया। तो आप सभी रूपाणी जी को वापस सीएम देखना चाहेंगे? 1000 रुपए में टेबलेट देने की योजना भी वही लाए, सभी बच्चों को उससे भी ज्यादा बेनिफिट हुआ, जो इंटरेस्ट लिया जा रहा था वो भी नाबूद कर दिया। ऐसी बहुत सारी योजनाएं हैं जो उन्होंने की। तो आखिरी सवाल, आपको क्या लगता है कि फाइनल रिजल्ट्स कहां तक या तो पहुंचेंगे? दे ऑल आर राइट, प्रोग्रेस इज द की, प्रोग्रेस इज द की, राइट यू आर, एंड बीजेपी इज आउट टू give a push to this progress. And most important thing, 1 minute, most important thing, people of Gujarat have given goodbye to casteism and communalism also. And this trend should be all throughout the country. Thank you.